मैं एक दिमाग वास्ते, जिस्मानी सेहत वास्ते, खांसी वास्ते बड़े ही ज़्यादा ये फायदे ने। मैं तुहानूं एक नुस्खा दस्सण लगा। वडेरियां दी एक बेहतरीन मैं गज़ा बन जाती है। सौंफ लै लवो, उन्होंने माड़ा जिहा कच्ची भुनी जी कर लेना है, तो काले चने लैने ने भुज्जे, उन्होंने छिल्लां जिहियां ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਨਾਲ ही होण, खिल्लां ना होण। छिल्लां छुल्लां ਜਿਹੜੀਆਂ ने ਉਹ ਵਿੱਚ, क्योंकि ਇਹਦੇ छिलके ਦੇ ਵਿੱਚ बहुत ज़्यादा ताकत है। तो सफ़ैद तिल लै लैने ने 3 चीज़ है, तो बिच उन्होंने मिश्री पानी है। इन्हों कुट के ते रख लवो। 2 चमचियाँ खानियां ने सुबह, उस तो बाद तकरीबन कोई 1.5-2 घंटे कोई शै नहीं खानी। रात को 2 चमचियाँ खानियां ने, उन्होंने उत्तों कोई शै नहीं खानी, बिल्कुल वो असर तां सही करनगियां। और एक इतनी अच्छी चीज़ ये बनती है ना, सेहत वास्ते ये जिस्मानी ताकत भी होएगी। खांसी जिहड़े बंदे नूं, वो साह की तकलीफ वाले नूं, बड़ियां बीमारियां ते एक नुस्खा जिहड़ा ना एक बेहतरीन नुस्खा, और ये तजर्बेशुदा नुस्खा बनता है। तो और ये कोई खर्चा नहीं, बलगम खारिज करेगा, जिस्मानी ताकत ये नाल होएगी। बड़े ही ज़्यादा ये फायदे ने, ये इस्तेमाल करया करो। एक खासकर वडेरे बंदे वास्ते एक बेहतरीन चीज़ है। 2 चमचियाँ सुबह, उस तो बाद कोई शै नहीं खानी। रात को सौन लग्या खाण तो बाद उस 2 चमचियाँ खा लो, उस तो बाद कोई शै नहीं खानी। चीज़ है उन्होंने इस्तेमाल सही करो, उन्होंने उस परहेज़ ना करो, फिर वो फायदा देंदी है। जो परहेज़ ही करोगे तो आखना जी मैनूं आराम नहीं है, फिर आराम बड़ा मुश्किल है। जिस तरह चीज़ इस्तेमाल करनी होंदी है, उस तरह इस्तेमाल करो, तो फिर ये चीज़ां जिहड़ियां ने वो आराम देंदियां ने। तो अल्लाह करीम शफा देवे हर एक नूं। ते अल्लाह करीम इन्हां चीज़ां दे विच बड़ी शफा दित्ती रखी है, ये इस्तेमाल करो। असीं तुहानूं ये दसदे रहांगे होर चीज़ां जिहड़ियां भी हैं बक्फे नाल, कि यह चीज़ दा यह फायदा, यह चीज़ दा यह फायदा। अगले प्रोग्राम दे विच तुहानूं होर चीज़ां दस देंगे।